लड़की का फोन के साथ ऐसा क्या हो गया दोस्तों? लड़की जैसी ही फोन को घर पर लेने जाती है तो लड़की कहती है, अरे भाई ये क्या चीज है? अरे मेरे आईफोन के कवर को खा रहा है, रुक जा मैं तेरे को बताता हूँ। लड़की का कवर तो छुए कट के खत्म कर देती है दोस्तों। लड़की रोते रोते बॉयफ्रेंड के पास जाकर कहता है, या देखो मेरा कवर क्या हो गया, मेरी पास एक आइडिया है। लड़की को ऐसा क्या गिफ्ट दिया, आप लोग देखेंगे तो बहुत रोने लगेंगे। दोस्तों इस लड़की को तो एक गुब्बारे का कवर बनाकर दे देता है। दोस्तों मैं चाहती हूं कि मेरी गर्लफ्रेंड भी ऐसी हो, इस लड़की को तो गुब्बारे का कवर बनाकर दे देती है। दोस्तों हम लड़का लोग तो ऐसे ही करते हैं ना, जरूर कमेंट में बताना।